नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनप्रीत। आप देख रहे हो टेक फॉर यू। तो चलिए समय को ना वेस्ट करते हुए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अनबॉक्स करते हैं बोट हेडफोन की। जैसा कि आप देख सकते हो मेरे हाथ में है बोट सुपर एक्स्ट्रा बॉस बोट हेडफोन 220 ब्लैक ई मॉडल। इसके बैक साइड देख लेते हैं इसके कुछ फीचर्स के बारे में। सुपर एक्स्ट्रा बॉस, 1 बटन माइक्रोफोन, फ्लैट टेंजल फ्री केबल, हैंड्स फ्री पिकअप एंड पैकेजिंग कंटेंट में आपको इन ईयर हेडफोन ब्लैक कलर का एंड एक्स्ट्रा ईयरबड्स मिल जाते हैं। रैपर से बाहर निकालते हैं। तो चलिए इस टेप को रिमूव कर लेते हैं या कट कर लेते हैं। बॉक्स को खोल लेते हैं। बॉक्स में और कुछ नहीं, बॉक्स को किनारे रखते हैं। एक वारंटी कार्ड है आपके सामने, एक वारंटी कार्ड मिलेगा आपको, इसको भी किनारे रख देते हैं। आप अगर इसमें देखोगे, चलिए मैं हैंड फ्री किनारे करता हूं। मैं एक्स्ट्रा कंटेंट की बात करता हूं, इसके साथ क्या क्या दिया गया है। ईयरबड्स की बात कर लूं मैं तो 1 2 3 4 5 एंड 6 ऑफ साइज ईयरबड्स मिले हैं आपको। इसके साथ आपको सबसे अच्छा फीचर है जो पहले के हेडफोन्स में आता था, एक क्लिप का, जो आप पे टी शर्ट, नेक टी शर्ट पे लगा सकते हो। शर्ट पहनी है आपने, शर्ट कॉलर पे इसको लगा सकते हो, काफी अच्छा है। तो चलिए मैं इसे किनारे रख देता हूं। अब हम बात करते हैं बोट हेडफोन की। मैं इसे निकाल लेता हूं। बात कर लूं इसके लुक की, क्वालिटी और लुक वाइज। मेटल बॉडी है, जो फ्रेम है मेटल का है, बोट की ब्रांडिंग दी गई है। क्वालिटी है केबल की फ्लैट, केबल है फ्लैट, ये अच्छी चीज है। आप ये देख सकते हो, आपको यहाँ पे एक माइक्रोफोन मिल जाता है। .5 जैक है। चलिए केबल मैं खोल लेता हूँ, लेंथ चेक कर लेते हैं केबल की लेंथ कितनी बड़ी है। और माइक्रोफोन का जो पोजीशन दी गई है वो भी काफ़ी अच्छी है, जो आपके मुंह के पास रहेगी। और जैसे कि इसके साथ मैंने आपको बताया था कि क्लिप मिली है, तो बेसिकली आप इसे यूज़ कर सकते हो कि ये स्लिप ना हो माइक्रोफोन इधर उधर, तो आप इसे इस तरह की यूज़ कर सकते हो। बाकी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, जो आपको एडजस्टमेंट सही लगे। मैं इसे हटा देता हूँ। आपको यहाँ पे एक बोट की ब्रांडिंग दी गई है, ये सॉलिड मेटल है, तो बहुत अच्छी बात है ये। नॉर्मली आप बेसिक्स हेडफोन अगर देखो तो आपको उसमें प्लास्टिक मिलता है, बट ये मेटल है, बहुत अच्छी चीज़ है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस हेडफोन को खरीदना है तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में बाय लिंक मिल जाएगा, तो आप उसको वहाँ से फ्लिपकार्ट से जाके खरीद सकते हो। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप नीचे दिए हुए रेड बटन को पुश करके उसे सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा मेरी ऐसी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनप्रीत और आप देख रहे हो टेक फॉर यू। जय हिंद, वंदे मातरम।